हे गाइस, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाउ टू चेंज रिंगटोन इन सैमसंग A22। सैमसंग A22 में रिंगटोन कैसे चेंज करनी है और आप अपने फ़ोन में रिंगटोन को चेंज करना चाहते हैं तो कैसे चेंज कर पाएंगे। सो गाइस, अगर आपको इस फ़ोन की और वीडियो देखनी है तो आप हमारे चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से प्लेलिस्ट पर जाकर और भी बहुत सारी वीडियोज़ को आप देख पाएंगे। चलिए दोस्तों, बिना टाइम गवाए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जाना है सेटिंग में और यहाँ पर आपको जाना है वाइब्रेशन एंड साउंड एंड वाइब्रेशन पर। यहाँ पर आपको रिंगटोन पर क्लिक कर देना है। सिम 1 की रिंगटोन को चेंज करना चाहते हैं या सिम 2 की, तो सिम 1 की रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं, सिम 1 पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर आपको रिंगटोन पर प्रेस करना है। जो भी रिंगटोन लगाना चाहते हैं वो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर देना है और बैक चले जाना है। अगर आप सिम 2 की रिंगटोन को चेंज करना चाहते हैं तो सिम 2 पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको रिंगटोन पर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन की रिंगटोन को चेंज कर सकते हैं। अगर आपको नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करनी है तो यहाँ पर आप नोटिफिकेशन रिंगटोन को भी चेंज कर सकते हैं, सिम 2 की या सिम 1 की। सो गाइस, आज की इस वीडियो में इतना ही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।